अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर्दियों की आमद है। तकरीबन सर्दियों का जो मौसम पाकिस्तान में शुरू हो चुका है। हमारी जो रूटीन होती है गर्मियों के मौसम में ख़ुराक की और फलों वगैरह के इस्तेमाल की बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होती है। सितंबर अक्टूबर से जब मौसम बदलना शुरू होता है तो उसके साथ ही आप देखेंगे कुदरत की तरफ से हमें तोहफे के तौर पर मुख्तलिफ फल मिलना शुरू हो जाते हैं। उन फलों के अंदर बहुत शानदार रसीले और हल्की खटास के साथ आने वाले वो तमाम फल हैं जिनके अंदर रस की मकदार मुकाबलतन ज़्यादा होती है। जिस तरह जापानी फल है, अंगूर हैं। अगर आप इनका इस्तेमाल करें तो आप हैरान हो जाएंगे। देखिए, इनके अंदर विटामिन सी की मकदार बहुत ज़्यादा होती है, इतनी ज़्यादा होती है कि वो अगले आने वाले मौसम में जो मौसमी तब्दीलियाँ हैं उनसे हमारे जिस्म को तहफ़्फ़ुज़ देना शुरू कर देती हैं। अगर आप जापानी फल का इस्तेमाल करना शुरू करें तो यकीन करें कि, लेकिन याद रखिएगा कि जो लोग इस असूल पर अमल करते हैं कि हमने जो कुछ भी खाना वो अतदाल में खाना, वो सेहतमंद भी रहते हैं और उनको अद्वियात के इस्तेमाल का फ़ायदा भी होता है। लेकिन जो लोग कसरत इस्तेमाल के आदी हैं उनको मुकाबलतन फ़ायदा बहुत कम होता है। तो जापानी फल आप खाइए। जापानी फल के खाने से आपके चेहरे पर रौनक होगी, आपका जिस्म हाइड्रेट होगा, यानी कि पानी की मकदार बढ़ जाएगी, विटामिन सी की मकदार बढ़ेगी, जिसम में ग्लूकोज की मकदार बेहतर होगी। सर्दियों में आपके जिस्म में पानी की कमी नहीं होगी। आपने देखा होगा कि सर्दियों के मौसम में जिस्म पर रैशेस पड़ जाते हैं, तो वो रैशेस नहीं पड़ेंगे। और उसके अलावा हमने देखा है जो आंखों के नीचे हल्के पड़ जाते हैं या कॉन्स्टिपेशन का जो शदीद मसला पैदा होता है वो जापानी फल के इस्तेमाल से नहीं पड़ता। अगर आप इन चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो अगले आने वाले मौसम में आपके जिस्म में बहुत सारी नई तब्दीलियाँ पैदा होंगी। आपके जिस्म में ख़ारिश का बहुत बड़ा हमला हो सकता है। पानी की कमी की वजह से पेशाब की जलन का और पेशाब की कमी का मसला पैदा हो सकता है। लेकिन याद रखिएगा कि हर चीज़ को एतदाल के साथ इस्तेमाल करते हैं। अगर आप किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा कसरत के साथ इस्तेमाल करेंगे तो लाजमी यकीनन उसके बुरे असरात आपके जिस्म पर मुंतकिल होंगे। उम्मीद है आपको हमारा ये टॉपिक पसंद आया होगा। अस्सलाम वालेकुम।